वह कौन सा पेड़ है जिसे काटने पर बच्चे के रोने की आवाज आती है? आपके ऑप्शन है ए आम का पेड़, बी अमरूद का पेड़, सी मेंढक का पेड़, डी शीशम का पेड़। अगर आप इसका जवाब जानते हैं तो सही ऑप्शन पर डबल क्लिक करें। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी मेंढक का पेड़। ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए इस वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।